यहाँ से रास्ता किधर जाने का? भाई रास्ता पहले इधर से जाने का, फिर इधर से उधर को जाने का, वहाँ पर जा कर के वो आप वहाँ पर पहुँच जाओगे आप। उसके बाद में आपको जहाँ जाने का वहाँ पहुँच जाओगे। स्टेशन जाने का था मेरे को, तो स्टेशन के लिए टैक्सी वैक्सी? स्टेशन के लिए इधर से इधर निकल जाना आप यहाँ से? हाँ, वहाँ से मिलेगा? हाँ वहाँ से। अरे क्या करते हैं यार? अरे भाई ठीक गया भाई। अरे जाम आप यार कैसे बात करते हो आप? अरे भाई सर्दी है भाई, थोड़ा अरे ठंडा पानी से कम देख के तो छींकना चाहिए भाई। भाई देखा ना भाई, रुमाल नहीं था भाई यार कम से कम समझना चाहिए आपको। अरे नहीं, तुम रास्ता बता दो ना भाई। भाई इधर से जाना आप, और इधर से जो है आपको टैक्सी मिल जाएगी, उसके बाद में वहाँ आप से मिल पहुँच जाएगा जाओगे। भाई? यार ये क्या कौन सी जगह है? ये है ये वहाँ पे भाई वो सामने जो बड़ा गुम्बद में ना, वो क्या है बता सकते? अरे भाई क्या करते हो यार? क्या करते हो? काम हो गया है भाई, सॉरी। सोचना चाहिए, समझना चाहिए आपको। अरे भाई जा रहा हूँ चल। आगे राइट ले स्टेशन जाने का था भाई, स्टेडियम आगे राइट। क्या यार, सॉरी भाई ये तो मुझे काम हो गया यार, तुमने बिल्कुल कर बता देना भाई। हाँ भाई मेरे को इस साइड जाना है, मेरे को जाने का बिल्कुल। क्या भाई जुकाम? अरे भाई काम हो गया भाई, जरा समझो ना भाई। भाई जरूर करो ना, घर को आगे। अरे भाई थोड़ा रास्ता बता दो ना, थोड़ा जुकाम हो भाई गया। पता है तो, और क्या घर को रहा। ठीक है भाई। क्या भाई यार बिल्कुल कर टुडे ड्रिंकिंग चीप। भाई ये क्या बदतमीजी है? एक तो रास्ता बता दो और आप सीख रहे हो मेरे टैक्सी आएगा? हाँ टैक्सी इधर से मिलेगा ना, वहाँ पे पूरा कर रहा क्या भाई? भाई क्या है रास्ता मालूम कर रहा है क्या, छीक रहा है? भाई थोड़ा जुकाम हो गया भाई, इसके लिए अरे तो भाई तुझे रास्ता बताया तू तो, भाई थोड़ा जुकाम हो गया, पहुँच देता भाई। अरे क्या यार, सारा मूड खराब कर दिया है। अरे भाई बता दो ना, नहीं मालूम नवा हुआ यहाँ पे। अरे तो भाई ऐसा करेगा ना, हाँ? अरे भाई थोड़ा जुकाम हो गया, बता दो ना कहाँ से जाने का। जुकाम हो गया भाई। अरे भाई बता दो ना, सर्दी हो गया भाई। तेरे को दिखता नहीं है, कितनी बार बताया इधर को जा। नहीं मालूम ना हुआ, उसके लिए छीक दिया भाई, सॉरी भाई।
Nah,